एक नॉर्मल स्नोरिंग एंड स्लीप एपनिया स्नोरिंग में क्या डिफरेंस है? एक नॉर्मल इंसान ऐसे खर्राटे लेता है और स्लीप एपनिया में खर्राटे कैसे साउंड करते हैं? ये है स्लीप एपनिया के खर्राटे। इसमें 10 सेकंड के लिए बीच में एक पॉज आया था जिसकी वजह से आप नींद में से जाग गए। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव रील्स के लिए हमारे चैनल रेसिपी कार्ड को फॉलो करना ना भूलें।